मेरे पास आ चुका है ये ट्रेन का डब्बा, यानी ट्रेन का डब्बा नहीं बोलते, इसके अंदर ट्रेन है भाई, खूबसूरत ट्रेन है जो कि बच्चे आराम से खेल सकते, चला सकते। इसको सेम ऐसे ही डायग्राम करके बनाना है। इसमें अपन गेट फन भी कर सकते हैं, यानी जैसे डब्बे को खोलने के बाद मिठाई कैसा निकलती है डब्बे में से, वैसे ही ये डब्बे को खोलने के बाद एक पटरियाँ निकलते, ट्रेना निकलते, जो कि देखने में भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। यार यहाँ पे देख सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। एक ट्रेनों का सेट है, बीच में रिमोट कंट्रोलर है। मैं पूरा एंडिंग तक बताऊंगा इसको चलाकर और घुमा के दोस्तों, तो वीडियो को एंड तक देखो। ये है इसका फर्स्ट मॉडल जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा है। इसको इंजन बोलते हैं एक्चुअली में। इसके अंदर छोटी मोटर रहती है शायद। मेरे को दिख रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा बता दे रहा हूँ वीडियो के अंदर, लेकिन मैं आपको पूरा डिटेल बता रहा हूँ इस वीडियो के अंदर। घबराना ज़रा भी नहीं है, वीडियो को एंड तक देखना। इसका छोटा छोटा पटरी है, ये एक गोल वाला पटरी है ये दोस्तों। ये तो मेन पटरी है। इसके अंदर पूरा स्टीलिंग कवरिंग है दोस्तों। स्टीलिंग इसके लिए कई को बोले तो अपने व्हील्स के अंदर स्टील लग के 2 बार स्टील मिटाए तो ख़त्म हो जाता, ब्लास्ट हो जाता ट्रेन। तो अब मेरे को इसको चार्जर निकाल लिया दोस्तों। ये 12 वोल्ट का चार्जर है और ये अपना एक बग्गी बोलते हैं अपन इसको। ये एक बग्गी है, ट्रेन के पीछे लगते सो। मेरे को 3 बग्गियाँ मिले डब्बे के अंदर। तीनों बग्गियों को अपन को इंजन के पीछे लगाना है भाई। काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिख रहा है, क्वालिटी भी अच्छी है, ABS क्वालिटी का है यार ये। तो मैंने यहाँ पे पटरी जुड़ा रहा हूँ। पटरी जुड़ाने में अच्छा दिखना चाहिए, पटरी भी अच्छी दिखनी चाहिए। पटरी भी जुड़ गई यार, सेकंड पटरी भी जुड़ गई। जैसे अपन इंडियन कैसा करते हैं वैसे ही गोल करना दोस्तों। इसको ज़्यादा हार्ड करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। सेम उसी प्रोसेस के साथ इसको यू कर दिए समझो। ये 2 यू है मेरे पास और ये है मेरे पास लाइन, UUN लाइन इसको बोलते हैं, UUN लाइन। तो आइए फिर पटरियाँ कनेक्ट करके मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, वायरिंग कनेक्ट कर रहा हूँ। प्लस माइनस को भी लगा दिया। अब 12 वोल्ट का चार्जर क्या करता हूँ, 12 वोल्ट का जो चार्जर है उसका वायर निकाल के क्या करूँगा, रिमोट के अंदर लगा दूँगा भाई, जिसका मतलब सर्किट पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। अपनी ट्रेन को मैं ट्रैक पे लेके आ रहा हूँ, काफ़ी अच्छी दिख रही है ट्रैक पे भी। तो आइए फिर इसको चालू करके इसकी टेस्टिंग करते हैं और इसका मज़ा लेते हैं भाई ये कैसा चलती है। काफ़ी स्लो चल रही है, लेकिन ये अपन थ्रॉटल दिए तो स्पीड होते रहती कहते वही। तो काफ़ी अच्छी दिख रही, आप भी ख़रीद सकते हो। कहीं भी ये मिल जाती है ऑनलाइन या ऑफलाइन पे शायद। काफ़ी अच्छी दिख रही भाई, चलने में भी अच्छी है, तो खूबसूरत है भाई ट्रेन तो।